أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أول بيت وزي للناس الذي ببكة مباركا وهدى للعالمين قرآن مجید کی تیسرے سورے کی چھویں آیت ہے اور ویسے تو آج حج بیت اللہ شریف وہاں ہو رہا ہے اس کے لحاظ سے اس پہ گھنٹوں بولا جا سکتا ہے لیکن آج اس ٹاپک کو میرے سلیکٹ کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ریسنٹلی امریکہ سے تحقیق آئی ہے اور اس تحقیق کے لحاظ سے یہ بتایا گیا ہے کہ جو ہے بیت اللہ کا کیا مقام ہے تو یہاں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے ان اول بیت اللہ بے شک پہلا جو گھر ہے عزیر الناس لوگوں کے لیے جو بنایا گیا ہے یہ لوگوں کے لیے رکھا گیا ہے للذی جو ہے کہاں ہے وہ ببکت اس کو بکہ بھی کہتے ہیں مکہ بھی کہتے ہیں جو مبارک ہے مبارک کے معنی حقیقت میں قرآن مجید کی روشنی میں اگر دیکھے تو خیر کثیر ہے تو یہی دنیا کا وہ مقام ہے جہاں سے ساری دنیا کے لوگوں کو خیر کثیر حاصل ہو سکتا ہے اور ہدل للعالمین اللہ تعالیٰ یہاں فرما رہا ہے کہ یہاں سے ساری دنیا کو ہدایت مل سکتی ہے اس کی تاریخ بہت طویل ہے اگر میں اس کو بیان کرنے لگ جاؤں تو کم سے کم اس کے یہاں 3 گھنٹے چاہیے لیکن مختصر میں یہاں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ چونکہ اس کو اللہ تعالیٰ دنیا کا مرکز بنانا چاہتا تھا اور دنیا کے مرکز میں اللہ تعالیٰ کے مرکزی وجود کو رکھ کر ساری دنیا میں اپنی وحدانیت قائم کرنا چاہتا تھا اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے 4000 سال پہلے ایک معصوم شیرخوار بچے اور اس کی ماں کو وہاں لا کر چھوڑا گیا اور اس کے بعد اس کے پیروں کے بچے کے پیروں کے نیچے سے آب زمزم نکالا گیا اور اس کے بعد وہاں ایک آبادی جو بس گئی آبادی بسنے کے 4000 سال کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تشریف لائے بہر کہ یہ طویل سبجیکٹ ہے جس پر بحث کیا جا سکتا ہے لیکن یہ جو گھر ہے حقیقت میں دنیا جب سے آباد ہوئی ہے اور حضرت آدم علیہ السلام کے قدم جب اس دنیا میں پڑے ہیں اس وقت سے لے کر کے آج تک خانہ کعبہ کو 5 وقت بنایا گیا ہے سب سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام سے یہ کہا گیا کہ تم جاؤ اور جا کر اس کی تعمیر کرو اور دوسری مرتبہ یہ تھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو 99 سال تک بچے نہیں تھے لیکن جیسا کہ بائبل میں ہے اس بائبل کے لحاظ سے اگر آپ پیدائش کا مطالعہ کریں گے تو اس میں دوسرے باب کی تیسری اور چوتھی آیت یہ ہے کہ حضرت سارا ضعیف ہو گئی تھی اور ان کو بچے نہیں تھے تو ان کو کیا کہ حاجرہ کو شادی کرائی اگر آپ بائبل میں آپ جا کے دیکھیں گے تو وہ بھی ایک شہزادی مصر کی شہزادی ہیں آپ حضرت جو حاجرہ ہیں وہ بھی مصر کی شہزادی ہیں اور حضرت سارا جو ہیں وہ بھی شہزادی ہیں لیکن اسرائیلی یہودی یا عیسائی جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ وہ ایک حضرت سارا کی خادمہ تھیں جن کو انہوں نے شادی کروائے ان سے بچے پیدا ہوئے لیکن قرآن مجید میں صاف طور پر اس کا ذکر کیا گیا ہے کہ پہلوتا جو بیٹا پہلوتا کے معنی کیا ہے جنسی تعلقات قائم ہونے کے بعد جو پہلا بچہ جو پیدا ہوتا ہے اس کو پہلوٹا کہتے ہیں اور پہلوٹا جو بچہ ہوتا ہے وہ حرامی نہیں ہوتا وہ جو ہے کوئی بھی نوکرانی سے یا ان کے گھر میں جو بھی ہوتی ہیں ان سے جو ہے پیدا ہوتا ہے باضابطہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی شادی حضرت حاجرہ سے ہوئی اور حاجرہ کو اگر آپ نکال کے دیکھیں گے
बाप 16 आयत नंबर 10 पैदाइश में देखेंगे, बाज़ाब्ता किसी ने भी हजरत जिब्रील को नहीं देखा था औरतों में। उस पहली मर्तबा हजरत हाजरा के सामने जिब्रील अलैहिस्सलाम आते हैं, और चूंकि सारा की सताने की वजह से वहां से भाग गई थी वो, तो हजरत जिब्रील आकर उनसे कह रहे, बाइबिल के लिहाज से कह रहा हूँ, वही बात बाइबिल के लिहाज से वहां से जो भाग गई थी, तो जिब्रील अलैहिस्सलाम उनके सामने आते हैं और कहते हैं कि हाजरा तुम क्यों भाग आई हो, तुम अपने घर को जाओ, वो तुम्हारा घर है वो, और तुम्हारे शौहर जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम है, और जो तुमको एक औलाद दी जाएगी और उसका नाम तुम इस्माइल रखना, ये अल्लाह ताला फरमा रहा है। देखा आपने कुरान मजीद में जिस तरीके से कि हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम का जिक्र है, लेकिन ये जो यहूदी और ईसाई है वो इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी नहीं करते कहते, बल्कि वो कहते हैं कि इसहाक अलैहिस्सलाम की कुर्बानी की गई थी। ये इनकी बाइबल के लिहाज से मैं साबित कर सकता हूँ, कई हवाला जाते हैं, मगर यह उसका टाइम नहीं है। आज मैं जिस मकसद के लिए, जिस चीज को बयान करने के लिए आज आया हूँ, वो ये है कि यहाँ पर अल्लाह ताला ये फरमा रहा है कि दुनिया का पहला घर है जहां से के अल्लाह ताला की वहदानियत का जो नारा लगाया गया, यही वो जमीन है। बहरहाल आज तक दुनिया में आपको मालूम होना चाहिए, कई लोगों ने जब इसको साबित करने की कोशिश की कि जो बैतुल्लाह शरीफ है वो दुनिया के मरकज में है, यहूदी और ईसाई इसका बार बार इनकार करते रहे। सबसे पहला शख्स था एक साइंसदान, उसने सबसे पहले ये बताया कि अगर आप प्रकार रखकर अगर दुनिया का अगर हम पैमाइश करेंगे तो आपको ये मालूम होगा कि बैतुल्ला शरीफ जहाँ है वो इंतहाई मरकज में है, आप किधर से भी ले लीजिए। अलबत्त इदरूसी ने यह काम किया था कि इसने साउथ पोल को ऊपर रखा था और जो नॉर्थ पोल को नीचे रखा था, लेकिन उसके बाद का एक साइंटिस्ट यानी आज से 400 साल पहले साउथ पोल को नीचे रखकर और नॉर्थ पोल को ऊपर रखकर और मशरिक और मगरिब से उसका जो है पैमाइश लेकर ये बताया कि दुनिया में हकीकत में अगर सेंटर में कोई अगर मुकाम है तो बैतुल्लाह शरीफ। तो मैं बताना ये चाह रहा हूं कि यहाँ पर जो अल्लाह ताला ने सबसे पहले इसकी क्यों कोशिश की गई, अल्लाह ताला के अपने नुमाइंदे, अल्लाह ताला के जो आखिरी नबी को अल्लाह ताला वहां पर मबूस करना था, तो एक बस्ती को बसाया जाता है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम दुआ फरमाते हैं कि या अल्लाह इन्नी अस्कन मैं अपनी जरूरियत को एक ऐसा गैर जरीन में लाकर छोड़ दिया हूँ, तो उनकी हिफाजत करना। फिर उसके बाद खास तौर पर जो चीज इब्राहिम अलैहिस्सलाम दुआ करते हैं वो ये है कि इनको जो है रिस्क देना, और ये दुनिया का एक वाहिद मुकाम है कि जहां पर एक तरफ जहां पर मादी रिस्क दिया जाता है। आज भी आप वहां चले जाइए, अब खचका तो क्रीड है वहां, तो खैर जाकर देखने का है, लाखों लोग का। मैं भी गया था वही भी जो है 2015 में हस्को गया था, वहां का तो ये आलम है कि हर नमाज के बाद लोग जो है गाड़ियों में कूड़े लाए खड़क पर ठहर जाते हैं, और जितने लोग निकलते रहते हैं सबको कूड़े बांटते हैं वो लोग, ये लीजिए और शुक्रिया, अगर नहीं गए तो भाग भाग के औरतें आके जो है देते। तो ये तो मादगिरी सुझाए हो तो वो तो अल्लाह ताला वहां से दे ही रहा है, लेकिन काबा के असल माने क्या हम उस पर गौर कीजिए। चूंकि काब जो कहा जाता है उभरी हुई चीज को कहा जाता है, और अगर मैं ये कहूं आम लफ्ज में तो औरत जिस मुकाम से बच्चों को दूध पिलाती है जिसको स्तन कहा जाता है उसको काब कहा जाता है, तो उस काब के जरिए से बच्चा जो है दूध पीकर बड़ा होता है। बिल्कुल इसी तरीके से जैसे कि मादी लिहाज से बच्चा मां के जो है स्तन से दूध पीकर परवरिश होकर बड़ा होता है, वैसे ही रूहानी लिहाज से ये काबतुल्ला से रूहानी गजाएं हासिल करके अल्लाह ताला का वलिखा हासिल कर सकता है। मगर वलिखा कैसे हासिल करेंगे आप, कमाल ये है कि लिखा हासिल कर, मिसाल के तौर पर मेरे सामने लाइट जल रही है, ये
हर आदमी देख रहा है कि लाइट जल रही है, लेकिन आपको मालूम ना मेरे को मालूम कि ये कैसे जल रही है, खाली भटकने वाले हो, लाइट चालू हो गई। लेकिन अगर एक किसी इलेक्ट्रीशियन से आप पूछेंगे तो आपको ये बताएगा कि एक नेगेटिव और पॉजिटिव दो उसके अंदर जो है वेव्स हैं, उन दोनों के मिलने के बाद जो रोशनी पैदा होती है, जिसकी वजह से कि ये बल्ब हो ना, बल्ब क्या होती है तो उसके वजह से रोशनी होती है। बिल्कुल इसी तरीके से रूहानी लिहाज से रसूल अकरम राजदार मुकर्रम अहमद मुस्तफा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने मक्के में पैदा करके दुनिया को ये बता दिया कि लोगों ये वो मरकज है जहां से कि तुम जो है रूहानी और माती दोनों रिस्क हासिल कर सकते हैं। फिर खास तौर पर मैं एक और चीज आपको बताना चाहता हूँ, वो ये चीज बताना चाह रहा हूं मैं, अभी 20 जून में एक ओपेरा का एक जो .com में एक न्यूज आई है, अगर आप चाहें तो मेरे पास मौजूद है, जो अमेरिका से न्यूज आई है, उसको अंग्रेजी में पढ़ के सुनाता हूँ मैं, अगर आप चाहें तो, अगर उसमें टाइम बहुत ज्यादा लग जाएगा उस वास्ते मैं उसको उर्दू में जो है आपको उसकी ये करके आपको मैं बता देता हूँ कि वो क्या कहना चाह रहे हैं और उसका मकसद क्या है। दरअसल एक अमेरिकन साइंटिस्ट है जिनका के नाम है लॉरेंस ई यूसुफ, उनका नाम है लॉरेंस ई यूसुफ जो है उनका नाम है, और वो उन्होंने ये दिए हैं, ये न्यूज दिए हैं कि वो एक बहुत बड़े साइंटिस्ट हैं वो, और उनकी न्यूज ये है कि अगर आज दुनिया में, अगर गौर से सुनिए मेरी बात, मैं जो बता रहा हूँ आपको मेरी अपनी बात नहीं, मेरे पास यहाँ मौजूद है, जो चाहे मुझसे हासिल कर सकते हैं, ये मेरा नहीं है, opera.com की ये जो ये इंफॉर्मेशन है ये मेरे पास मौजूद है और ये अमेरिका से आई हुई है और अथॉन्टिक है ये, इसके बाद आप इसके हवाला जाते मेरे पास मौजूद है। वो ये कहते हैं जोसेफ साहब, यूसुफ साहब ये कहते हैं, जोसेफ जो है उनका नाम लॉरेंस जोसेफ है उनका नाम, यूसुफ अपना नाम बताते हो, वो ये कहते हैं कि देखो खास बात जो मैं बताना चाह रहा हूँ वो ये है कि खाने काबा जो है उसके अतराव जो मुसलमान चक्कर मार रहे हैं, इस चक्कर मारने की वजह से मैग्नेटिक मेरिडियम का फील्ड जो है बन रहा है। साइंटिफिक जो लोग हैं वो जान सकते हैं कि मैग्नेटिक मेरिडियम क्या है, तो इस मैग्नेटिक मेरिडियम के फील्ड को कंडक्ट करने के लिए खाने काबा में एक जो पत्थर को रखा गया है जिसका नाम है संगे अश्वत्थ। तो ये डॉक्टर साहब का ये कहना है कि ये जो सारी दुनिया के जो मुसलमान हैं वो खाने काबा का जो तवाफ कर रहे हैं, इसकी वजह से एक मैग्नेटिक मेरिडियम तैयार हो रहा है, उस मैग्नेटिक मेरिडियम के जरिए से इनकी ये वेव जमीन के अंदर जा रही है। फिर इस जमीन को कलेक्ट करने के लिए भी कोई चीज होना जरूरी था ना, तो बता रहे हैं मेटेराइड जो सबसे बड़ी जो है जो धात है वो जो है संगे अश्वत्थ के अंदर मौजूद है, और संगे अश्वत्थ दुनिया का बेहतरीन कंडक्टर ऑफ हीट है। तो वो ये बताना चाह रहे हैं कि ये जो कंडक्टर ऑफ हीट है इसके इसकी वजह से मखनातीसी जो वेव्स हैं वो तैयार हो रहे हैं। अच्छा, और ये जो मखनातीसी जो वेव्स हैं, ये सुनिए इसके बारे में, स्टील तमाम धातों में सबसे ज्यादा जो गुड कंडक्टर ऑफ हीट है वो स्टील है, तमाम धातों में मेटेराइड कहा जाता है इसको, सबसे ज्यादा जो बेस्ट कंडक्टर ऑफ हीट है वो स्टील है। तो यहां पर ये बताया जा रहा है कि वो मेटेराइड जो संगे अश्वत्थ के अंदर मौजूद है वो जो है स्टील से 23,000 गुना ज्यादा ताकत रखते हैं। वो संगे अश्वत्थ तो यहाँ है लेकिन कई हजार मील तक जो है मैग्नेटिक का जो उसका फील्ड फैला हुआ है, तो उस मैग्नेटिक फील्ड की वजह से जो इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक जो वेव्स होते हैं वो एक दूसरे से फैलते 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 सारी जमीन को ये कवर कर रहे हैं। इस सारी जमीन को कवर करने की वजह से ये हमारी जमीन जो हरकत कर रही है। आज मुसलमान लास्ट में उन्होंने लिखा, मैं पढ़ने का मेरे पास टाइम नहीं है, उसमें उन्होंने लिखा है कि द मुस्लिम स्टॉप टू डू द तवाफ एंड स्टॉप देयर प्रेयर द मोमेंट ऑफ द
अर्थ इज स्टॉप्ड, अगर ये जमीन की जो गर्दिश है अगर वो बंद हो जाएगी तो जमीन पर जो जिंदगी है वो खत्म हो जाएगी। तो इसका मतलब क्या है, अंदाजा लगाइए कि अल्लाह ताला अपनी हर चीज को वक्त के लिहाज से कैसे बड़ा बड़ा कर पेश कर रहा। एक जमाना था लोग ये कहते थे, क्या वजह बताइए, कई लोग आए कि खाने का बाग उठा दिया जाए, आओ तुम और हम मिलकर एक ऐसा खाने काबा बनाएंगे जहां पर सारी दुनिया जाएगी। लेकिन दुनिया का सेंटर तो खाने काबा में, दूसरी जगह जाके क्या करेंगे बताइए, कितने लोग नहीं है खाने काबा उठाने के लिए। अबरा की मिसाल तो आपके सामने ही है, और ऐसे कई लोग दुनिया में आए थे। लेकिन अल्लाह ताला ने अपने बैतुल्ला, क्या है क्या बैतुल्ला को जो खुदा कहते हैं, आज अभी कल एक जो है मेरे से एक शख्स सवाल किया, मेरी अमेरिका से मेरे एक शख्स से एक बातचीत हुई मेरी, तो उसने कहा यू टू आल्सो प्रे टू काबतुल्लाह एज वी पीपल आर प्रेइंग टू जीसस क्राइस्ट। उन्होंने कहा कि तुम लोग भी खाने काबा को खुदा समझकर ऐसी ही इबादत करते हैं जैसे कि हम जीसस क्राइस्ट की करते हैं। तो मैंने उससे कहा सबसे पहले ये बताइए कि जीसस क्राइस्ट जो है तुम्हारे खुदा है क्या, तुम्हारे बाइबल के लिहाज से नहीं, खैरों में हवाले दिया वो छोड़ो, मैं एक बात की तरफ आता हूँ, सुनो, खाने काबा जो है अगर उसको हम खुदा समझते तो हजरत बिलाल को खाने काबा के ऊपर खड़ा के अदा देने लगाते थे, बताइए। आज मैं आप सर हिंदुओं से पूछना चाहता हूँ कि राम के सर के ऊपर ठहर के तुम जो श्लोका पढ़ते, ईसाइयां जो है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम या है कि हजरत मरियम के जो सर के ऊपर ठहर के जो है तुम जो है अपनी इबादत करते, नहीं करते ना। अगर हम खाने काबा को अगर हम खुदा समझते तो हम क्या हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत बिलाल से फरमाते हैं कि बिलाल जा काबतुल्लाह की छत में ठहर के अजान दो, और फिर हजरत उमर ने क्या कहा। अब ये भी यहाँ के लोग बेटा हिंदुस्तान की सरजमीन है, यहाँ बता लिंग का तस्वर है, दिल्ली कॉन्सेप्ट ऑफ लिंग, लिंग मध्यम जगत सर्वम त्रिलोक्यम सचराचरम लिंग बाहे परमराष्ट्री श्रीलिंग नमः नमः नमः। अब यहाँ मेरी जो 7-8 साल की जो कर्नाटक में मेरा क्याम रहा, वहाँ कई बड़े बड़े लिंगायतों के लोगों से मैंने बहस की, और मैंने कहा कि तुम ये साबित कर दो कि हकीकत में लिंग है तो मैं आज जो है लिंगायत बनने के लिए तैयार हूँ, वरना भाई तुमको कई ये सुनाया उनको हा गिल्ला हो गिल्ला खड़ गिल्ला, कई जो है उनकी अपनी जो किताबों ने सुना के बताया है कि लिंग के माने हकीकत में। आज ये लोग ये कहते हैं कि खाने काबा में जो तुम पत्थर की जो परस्तिश करते हो ये हमारा लिंग है। तो हजरत उमर फारूक ये फरमाते हैं खाने काबा में जा करके संगे अश्वत के सामने आप ठहरते हैं, ठहर के आप जो उसको बोसा देते हैं, बोसा देने के बाद पीछे हट के संगे अश्वत को मुखातिब करके ये कहते हैं कि ऐ संगे अश्वत तू मेरे लिए एक पत्थर से बढ़कर कुछ नहीं है, क्योंकि मेरे आखा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने जो लबे मुबारक यहाँ रखकर तुझे चूमा था उसकी तकदीस में मैं जो तुझे चूम रहा। तो आपने अंदाजा लगाया कि ना हम उसको लिंग मानते ना हम उसको खुदा मानते, बल्कि एक साई नहीं है। एक क्या जिस तरीके से कि किसी चीज को जिसे सिंबल होता है, एक चीज का सिंबल होता है, तो वो क्या है, वो ऐसा खुदा ताला की वहदानियत को एस्टैब्लिश करने का जो खाने का बात है सिंबल है। बताइए दुनिया की हमारी 1400 या 1500 साल तारीख में अगर कोई एक मिसाल मुझे बता दे कि खाने काबा को किसी ने खुदा कहा है या उसकी परस्तिश की है तो मैं आज उसकी बात सुनने के लिए और मानने के लिए तैयार हूँ। तो बहरहाल खैर दूसरी बात जो मैं आपको बताना चाह रहा था वो ये था कि इसके अंदर इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक वेव्स ही नहीं है बल्कि इसके अंदर संगे अश्वत के अंदर एक माइक्रोफोन है। वो बता रहे, मैं नहीं बता रहा हूँ उसको, इंशाल्लाह ताला मैं जो है
हमारे अजीब साहब से जो है ले सकते हो, मैं जो है उसको भेज देता हूँ वो चाहे तो। तो वो ये बता रहा है कि इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक जो वेव्स होते हैं उनको क्या करना पड़ता है, इंतजार करना पड़ता है उनका। और ये जो इंतजार है इसके अंदर मेटेराइड जो मौजूद है संगी अश्वत के अंदर, जो मेटेराइड जो मौजूद है उस मेटेराइड की वजह से ये जो संगी अश्वत है एक बहुत बड़ा मैग्नेटिक फोर्स बन गया है। इस मैग्नेटिक फोर्स की वजह से ये माइक्रोफोन जो है कई हजार और कई लाख मीलों तक जो है मैग्नेटिक फोर्स अपने अंदर ये करके उसको अट्रैक्ट करता है। तो इस अट्रैक्शन की वजह से होता ही है कि दुनिया की जो फोर्सेस है मुख्तलिफ फोर्सेस, वो फोर्सेस एक जगह जमा होकर जमीन के मूवमेंट का बाइस होती है। वो अगर जमीन आज हरकत करना बंद कर दे तो सारी दुनिया में कोई जीरो बाकी नहीं रहता। और यही यूसुफ जोसेफ जोसेफ साहब लॉरेंस यही जोसेफ है, उन्होंने कहा कि हम मुसलमानों का शुक्रगुजार होना चाहिए कि वो जो है खाने का बगा तो आप करते हैं, नमाज़ें पढ़ते हैं और मस्जिदों को आबाद करके जमीन की हरकत को इन्होंने जिंदा रखा है। फिर खास चीज और एक चीज बताना चाह रहा हूँ, वही सुन लीजिए। अभी एस्ट्रोनॉट कहते हैं खलाबाजों को, तो उन्होंने देखा जमीन से एक चमकती हुई रोशनी निकल रही है, जमीन से एक चमकती हुई रोशनी निकल रही है। तो इन खलानवर्दों ने इस रोशनी को पकड़कर अपने पास ले गए, वहां जाकर जब तजुर्बा करे तो वहां से जो है ये कंफर्म सोर्स हो के आया था कि ये जो रोशनी निकल रही है ये टेम्पल ऑफ काबा से निकल रही है। बताइए बात, और ये रोशनी की अहमियत क्या है मालूम आपको? अभी तो उसमें कुछ ज्यादा नहीं दिया गया है लेकिन मुख्तसरन तौर पर उन्होंने ये बता रहा है कि दुनिया को जो रोशन कर रही है वो खाने काबा से निकलने वाली जो रोशनी है वो सारी दुनिया के सारे जितने सितारे सैारे कहकशा है उसको रोशन करने वाली जिंदगी है। तो हुजूर क्या फरमाया गया, इन्ना अरसलना का शाहिदों मुबश्शिरों व नज़ीरा व दाइयन इल्लाहि बिइज़्निही सिराजा मुनीरा। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कैसी रोशनी? चांद की रोशनी नहीं बल्कि सूरज की रोशनी। चांद क्या है? मुनव्वर है सूरज की रोशनी से। चांद पश्चिम से वज़ुहाहा वल क़मरी इज़ा तलाहा, शम्स जो होता है वो अपनी रोशनी से चमकता है और जो चांद जो होता है रोशनी से एक्सट्रैक्ट करके चमकता है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्यों खत्म नबी ने बताइए? इसकी वजह यह है कि सारे जितने हमारे मुर्शिद ने एक किताब मिसाखुल अंबिया लिखी, मिसाखुल अंबिया एक किताब हमारे बहुत बड़े आलिम और बहुत बड़े जो है हमारे अय्यूब शाह साहब के ऐसे बहुत बड़े रूहानी मामला कुरान की जिक्र करने वाले मौलाना सुने मौलाना अब्दुल गनी हामिद साहब इस्लाम से उनसे लिखा ही आपने के, उन्होंने उसके जो सफा है फर्स्ट पेज उसमें रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नीचे बताकर छोटे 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 सितारों के जरिए पूरे नबियों को उन्होंने बता दिया। तो इसका मतलब क्या था? इसका मतलब ये था कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरज है और जितने अंबिया दुनिया में आए हैं सब सच्चे हैं। जैसा कि उर्दू में है ना भाई, सब नबी सच्चे, सब रसूल सच्चे, हुजूर के बच्चे। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो रोशनी है सूरज की रोशनी है उससे जो है रोशनी के करके चांद सितारे जो है चमक रहे हैं। आपको बहरकर समझ में आ गया होगा। तो यहाँ यही बताया जा रहा है कि यहाँ इन्ना अव्वल वितिन उजिया लिन्नास बिबक्कतिन मुबारकतिन। बक्का क्या है? ये मुबारक है। ये क्यों मुबारक है बताइए आप? एक ऐसा मुकाम जहां से के हर किस्म की नेमतें निकलती हैं उसको जो है मुबारक कहा जाता है।
आप की दारी गली बना रहे हैं हिंदुस्तान में, क्या कहते हैं ईद मुबारक। ईद मुबारक क्या क्या मतलब? तुम हर चीज पे मजा करो, कल ईद के दिन में तुम रोजे रखना हराम कर, है ना भाई, ईद के दिन रोजा नहीं रखना, खाओ पियो मजा करो तुम। तो जिस तरीके से दुनियावी नेमतों में तुम जो है इस तरीके से मुबारक है, तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वजूद और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाँ पैदा हुए वो मुकाम और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाई हुई किताब, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लाया हुआ जो दीन है वो भी ऐसा ही मुबारक है। इतना आता ना कल कौसर क्या ही है, कौसर क्या है बताइए आप, कौसर बोलो बताइए क्या है, ये भी खैर कसीर है। ये दुनिया का कोई नबी सिवाय एक तालीम के दूसरी तालीम नहीं दे सकता, लेकिन अल्लाह ताला ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अपनी सारी नेमतें पूरी करके ये बता दिया है कि लोगों अगर हकीकत में तुम जो है मुझ तक पहुंचना चाहते हो या मुझे पाना चाहते हैं तो उस वजूद से अपना कनेक्शन कर लो, जब तक कि तुम अपना कनेक्शन इस वजूद से नहीं कर लेंगे तुम्हारा ताल्लुक अल्लाह से कायम नहीं हो सकता। क्या वजह बताइए आप, सारे दुनिया में सारी किताबों में तो बदल हो गया, कुरान मजीद में नहीं हुआ ना, इन्ना लानो नज़लना ज़िक्रा वा इन्ना लहू लाहिफ़ूज़, क्योंकि ये वो किताब है जिस किताब की हिफाजत की जिम्मेदारी अल्लाह ताला खुद लिया है और जिस वजूद की जिंदगी की बशारत अल्लाह ताला लिया है। बताइए आज तक कोई भी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कैरेक्टर पर कोई हमला नहीं कर सका। अच्छा अगर किसी ने गुस्ताखी करने की कोशिश भी की तो अंग्रेजों ने अंग्रेजों को यह जवाब दिया कि तुमने जो तुम जो कह रहे हैं गलत कह रहे हैं। मिसाल के तौर पर एक बहुत बड़े प्रोफेसर थे प्रोफेसर राम कृष्ण राव, जो है मैसूर यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर थे, उनके सामने जब वहां जलसा हुआ इत्तेफाक से मेरी भी वहां तकरीर थी तो उस प्रोफेसर ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पे हमला किया। उनके ही कॉलेज का हिंदू प्रोफेसर जो कैसी ज़हनियत का आप अंदाजा लगा सकते हैं, उसने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात मुबारक पर उसने हमला किया और कहा इन्होंने औरत को तो इतना गिरा दी है कि औरत का कोई मुकाम ही नहीं है। तो प्रोफेसर रामकृष्ण राव बीच में इंटरप्ट करें अंदाजा लगाइए आप, इतना अजीम प्रोफेसर जो सारी दुनिया में जाकर लेक्चर देता हो उसको भी क्या इतने अखलाक नहीं मालूम कि एक ग्रेट प्रोफेसर तकरीर कर रहा तो इसके बीच में इंटरप्ट नहीं करना बल्कि मालूम नहीं, लेकिन वहां पर ठहरिया उन्होंने ठहरा दिया उसको, उस प्रोफेसर को ठहरा के बोले मैं मुंतजीन से चाहता हूँ कि मुझे दो मिनट दिए जाए। जब दो मिनट दिए गए तो उन्होंने आके दो ही बातें की। प्रोफेसर रामकृष्ण राव ने कहा कि मैं सिर्फ दो बातें आपके सामने पेश करना चाह रहा हूँ। सबसे पहली बात यह है कि औरत का हिंदुस्तान में क्या मुकाम था और आज औरत का हिंदुस्तान में क्या मुकाम है, मैं यही दो बातें करना चाह रहा हूँ। ये सब का सब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से है। और फिर उन्होंने हुजूर की जिंदगी पे रोशनी डालते हुए ऐसी बात कही कि सारा हाल तालियों की तालियों से गूंज उठा। उन्होंने अंग्रेजी जबान में कहा आई हैव नॉट सीन एनी हिस्ट्री इन द वर्ल्ड वेयर द प्रॉफिट डाइज वेयर इन हिज हाउस देर इज नो ड्रॉप ऑफ वाटर टू जस्ट लिट द लैम्प। उन्होंने कहा कि दुनिया की तारीख का मैं बहुत मुताला किया और सारी दुनिया की यूनिवर्सिटियों में लेक्चर देने के लिए मैं जाता हूँ, लेकिन मैंने आज तक कोई नबी की ऐसी हिस्ट्री नहीं पढ़ा कि अपने हाथ में सब कुछ रखने के बावजूद, सारी ताकत रखने के बावजूद, हजारों मील जमीन अपने सुने हमसे में रखने के बावजूद वो जब इस दुनिया को छोड़ रहे थे तो उनकी जो बीवी थी हजरत आयशा उनके घर में चराग जलाने के लिए तेल मौजूद नहीं था
वो बाजू के घर से जाके जो तेल ला करके अपने घर में चराग रोशन करती हैं, तो उन्होंने बड़े अच्छे अल्फाज में लिखा, मुझे अल्फाज बहुत पसंद है। वो कहते हैं कि वो शख्स जो जिंदगी भर दुनिया को रोशनी बांटता रहा, ये उनके अल्फाज है प्रोफेसर रामकृष्ण राव के। वो कहते हैं कि वो शख्स जिंदगी भर अंधेरों को रोशनी बख्शता रहा और जिंदगी भर दुनिया को रोशनी बांटता रहा, लेकिन जब वो इस दुनिया से पर्दा कर जाता है तो उसके घर में अंधेरा। तो क्या बात है? वो ये बात है कि आपके घर में रूहानी रोशनी ऐसी थी कि वहां से सारी दुनिया को जो रोशनी बोलती। बहरहाल आज जो मैं ये दर्द देना चाह रहा था, वो नौजवानों को यही बताना चाह रहा हूँ कि इस्लाम की एक एक खसूसियत साइंटिफिकली अंदाज में आपके सामने आ रही है। आप आज पूरी तरीके से खुलकर इसको पेश करो। और फिर हम लोगों को सबसे बड़ी खुशकिस्मती ये है कि हमारे मुस्तफा सिबला जो है उन्होंने हमको जो है बेहतियार नहीं छोड़ा है। दुनिया की किसी भी कौम हो या जबान हो या किताब हो, उससे मुकाबला करने के लिए आपने पूरी तरीके से दलायल हमें दिए हैं। उन दलायल को सामने रखकर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वजूद को साबित करो। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में अल्लाह ताला, बताइए दुनिया की कोई तारीख बताइए जहां पर के किसी पैगंबर ने अब जब आखिरी सांस वो ले रहा था तो क्या कामयाबी उसके पास थी? नहीं। मगर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने 23 साल मिशन को जब मुकम्मल करते हैं तो आपने देखा कि अरबस्तान से बुत परस्ती पूरी तरह से जा चुकी है। कमाल देखिए बाप, 1400 साल गुजरने के बावजूद अरबस्तान में कोई बुत परस्ती आप नहीं देखे होंगे, देखेंगे। ये और बात है कि आज ये दुनिया कमाने के लिए दुनिया के लफंगे जो आज जो तेल की दौलत से जो अय्याशियां करते फिर रहे हैं, वो अपने मुल्कों में जो मंदिर बनाने की इजाजत दे रहे हैं। यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में इसको मोदी को जो है मंदिर बनाने के लिए इजाजत मिल गई है, जगह मिल गई है। क्यों? इनको इस्लाम से मोहब्बत नहीं है। और आज भी मैं आपसे कहता हूँ कि वो लोग जो यहाँ पर आए थे, क्या मौलिया सल्तनत हो या और कई सल्तनत हो, उन्होंने हिंदुस्तान में तब्दीली अगर काम करते तो आज हिंदुस्तान में ये मुखालिफत का मामला ही सामने नहीं आता था। बहरहाल मैं आपको यही बताना चाह रहा हूँ, तो बहरहाल मैं आपको यही बताना चाह रहा हूँ कि आप लोग खुशकिस्मत हैं। और फिर मैं और ख़ास चीज़ जो बताना चाह रहा हूँ वो ये है, आज दुनिया में दो खौफें मौजूद हैं। आज जो है हमारे अय्यूब पाशा का बहुत अच्छा दर्श हो, क्या दुनिया में खुतबा हुआ जुमा का, तो वो जुमा में उन्होंने बताया कि जिस तरीके से जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम बनी इसराइल और बनी इस्माइल इन दोनों के जो जनता अक्षत नहीं हैं, बल्कि ये लोग हिंदुस्तान की जो अफवाह हैं इनके भी जद्द अबजद हैं। और फिर उन्होंने जो है हवालों के जरिए से उन्होंने बताया कि इनको ब्रह्मा कहा जाता है और मुख्तलिफ नामों से इनको जो पुकारा जाता है। और फिर कमाल देखिए बाप, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बनी इस्माइल में कोई नबी नहीं आया। तो कहते ना, 100 सुनार की एक लोहार की, लाखों नबी जो है बनी इसराइल में आए लेकिन कुछ भी नहीं कर सके। आखिर में यहाँ तक उन्होंने अपने ही नबी को इतना बदनाम कर दिए, एक तो खुदा बनाते ही चाले चला, फिर बोलेगे सलीब में मार दिए इनको। लेकिन इस्लाम का, कुरान का, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहसान है कि हर नबी की वरीयत आपने की। और उसके बाद फिर ईसा अलैहि सलाम को वजीहुम फिद दुनिया वाला, यहूदियों ने इनको जिना कहा। बहरहाल आपका मैं मुबारकबाद देता हूँ कि हिंदुस्तान जो दुनिया में इस्लाम की निशात सानिया का दौर शुरू हो चुका है। अल्लाह की फजल करम से आपने देखा होगा
कि आया सूफिया मस्जिद जो 900 साल तक जो है ये गिरजाघर बनी रही, ये वरदूत जो आया था अतातुर्क जो था मुस्तफा कमाल पाशा तुर्क का, उसने 1934 में ये ला के जरिए से वहां जो है सेक्युलरिज्म ला करके उस मस्जिद को जो है उन्हें म्यूजियम में तब्दील कर दिया। लेकिन आज अल्लाह ने एक मर्द मुजाहिद को खड़ा करके जो ये कहता है कि इस्लाम की निशात सानियां होगी और सारी दुनिया में जो इस्लाम को हम फैलाएंगे, बहरकर लाजमी बात है यहूदी हो या ईसाई हो या आर्य समाजी हो या और कोई हो इसको बर्दाश्त नहीं करते, मगर आज जरूरत इस बात की है, मैं देवबंदी हो या जो बरेलवी हो और दूसरे जो लोग हैं उनसे यही गुजारिश करूंगा कि इख्तलाफात को खत्म कर दो, क्योंकि जब तक के इख्तलाफात खत्म नहीं होंगे ये तुम्हारे दुश्मन तुमको तुम्हारा काम करते नहीं देंगे। आज हम ये बहस करते बैठे हुए हैं क्या अबू बकर सिद्दीक अफजल थे या हजरत अली अफजल थे, हजरत फातिमा गलत काम करे थे या और कोई सही काम करे थे, ये सब यानी तजिए औकात है, ये हमको इस चीज की जरूरत नहीं है। हमको अस्पतालों फरमाते बाहर ये दाखिली मसायल में झगड़ना ऐसे ही थे, घर के होते जो है एक दूसरे के शिकायत करने के वो हंडे बाज मेले में हिलाने के बर्ताना हिलाने के करने के बैठते ना, वो है मर्दानी काम तो वो है कि मैदान में निकल कर तबलीग इस्लाम दलाइल के जरिए से करके उनको जो है नीचा दिखा गए उनको दाखिल इस्लाम करना बहुत बड़ा कमाल है। बताइए अब क्या दुनिया में कोई ऐसे लोग हैं सिवाय इसके कि हमारी जमात के कि वो लोग गैर मुस्लिमों के पास जाकर मंदिरों में जाकर चर्चों में जाकर गुरुद्वारों में जाकर ये बताए कि देखो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे नजात दहिंदा है। जब तक कि तुम इनको कबूल नहीं करोगे तुम जो है नजात नहीं पा सकते, किसी की हिम्मत बताने की। मैंने मोदी को खत लिखा, मैं मोदी को एक खत लिखा, तुम ये चार चार तुम जो है आर्या समाजी है, आर्या समाजी बुतपरस्त नहीं होते, आर्या समाजी बुतपरस्त नहीं होते, और तुम जो राम मंदिर बनाने जा रहे हो क्या तुम जाके वहां पर राम की पूजा करोगे? हम तुमको जो सीधी राह पर ले जाना चाहते हैं और वो सीधी राह ये है कि रामचंद्र जी ने तुमको बताया था कि इबादत कैसा करना चाहिए, ये तुम राम मंदिर बना के क्या इबादत करोगे? क्योंकि रामचंद्र जी से जब हनुमान जी ने पूछा कि मैं किस किस्म की इबादत करूं तो बताया था ना उन्हें प्रथम तारक कुंडलाकार आपने बताया नमाज का तरीका बता के ये कहा था कि जो कोई इस किस्म की इबादत करेगा वो नजात पालेगा और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों पर आकर वो नजात जो है पा सकता है। बहरकर मैं जो है अपनी बात को यहाँ खत्म करता हूँ, और वैसे तो ईद के मामले में बहुत कुछ बोला जा सकता था, आज की कुर्बानी क्या है कैसी है किधर है बताइए। इस्लाम का मतलब ही ये है, मुसलमान का मतलब क्या है? अपनी रजा को अपनी मर्जी को अल्लाह के सुपुर्द कर देना, अल्लाह बोला कर कर दिया खत्म हो गई बात, और कुछ इब्राहिम ने सुबह क्या मामला था बच्चा को काट दिया काट दिए आग में कुचा कुछ कूद गए, नमरूद से मुकाबला कर मुकाबला कर उन्होंने देखा ही नहीं अकबाल ने यही तो कहा था अब एक खतर कूद पड़ा आतिश नमरूद में अखल में है तमाशा के अखल सोच नहीं करते अभी इश्क की एक जश्न कर दिया खिस्सा तमाम, ये जमीनों आसमान को बेकरार समझाता भाई, ये जमीन आसमान अरे भाई कैसा पार करूंगा क्या करूंगा किधर करूंगा मैं सोचते बैठी हुई अखल, लेकिन इश्क अगर आया भी कूद गया अभी और जो है आग को जो गुजर बन तो ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम का मिशन था। और आज मैं आपको यही बताना चाह रहा था कि साइंटिफिकली अंदाज में सारी दुनिया इस्लाम के करीब आ रही है, मैं सिर्फ मामूली करोना वायरस की मिसाल देता हूँ। चलिए मुझसे ये कोई भी बता दीजिए कि आज दुनिया के हर हिस्से में करोना वायरस हो रहा है, क्या किसी ने ये बोला भाई कि जाके हिंदुओं के श्लोकां पढ़ो, न्यू टेस्टामेंट की ये पढ़ो, ओल्ड टेस्टामेंट बाइबल का ये पढ़ो, या जो है यहूदियों की किताब पढ़ो या जरतुश, कोई बताया नहीं। आज आप खोल के देखिए टीवी खोल के देखिए चाइना में कुरान की आयतें पढ़ी जा रही है,
स्पेन में मस्जिदों में अजानें हो रही है, वो मुखाम इटली जहां पर कल तक के अजान की आवाज नहीं आती थी वहां की मस्जिदों को खोल दिया गया है। बताइए आज अमेरिका में जो है वो मस्जिदें जो वीरान हो गई थी, ये वो चर्च जो वीरान हो गए थे मुसलमान जा करके खरीद कर उसको मस्जिदों में तब्दील कर रहे हैं। तो ये करुणा वाली दुनिया वालों के लिए तबाही होंगी, बर्बादी होंगी। लेकिन मैं तो ये कहूंगा कि ये करुणा वायरस आने के बाद लोग कुरान की तरफ ज्यादा मुतवज्जे हुए, हुजूर की जिंदगी की तरफ ज्यादा मुतवज्जे हुए। और परसों में देख रहा था टीवी पर तो एक औरत बताती है, वो इस्लाम के बारे में इतनी गलत फहमियां रखती थी जिसकी कोई इंतहा ही नहीं, लेकिन जब वह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किताब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम में देखती हो तो मैं समझता हूँ कि बस लिबरेटर अंग्रेजी में डॉक्टर ने कहती है, मैं समझती हूँ कि मौजूदा जो बदमाशियां हैं या फहुशकारियां हैं इससे औरत को अगर निजात दिलाने वाला या उससे आजाद करने वाला अगर कोई वजूद है रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वजूद है। आज अमरीका में 60% लोग जो मुसलमान औरतें इस्लाम कबूल करें, एक घर में जाके देखो मर्द जो है जो क्रिश्चियन है उसकी बीवी उसके बच्चे सब मुसलमान एक घर में आया हमारे, इसकी वजह क्या है? इसकी वजह यह है कि इस्लाम जो है वो दिलों पर हुकूमत करता है, इस्लाम जो है दबावों को सरों को नहीं गिनता। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस अंदाज में हुकूमत की थी बताइए, जिंदगी का हुजूर का कोई एक ऐसा वाक्या सुनाइए जिसमें के ये बताया जाए कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ऐसी हरकत की है जिस पर एतराज किया जाए। मैं ये कह रहा हूँ कि कल जो ईद आ रही है, जो ईद आपको कुर्बानी का दर्ज दे रही है और अल्लाह अल्लाह के रसूल और जो है इस्लाम पर जमे रहने की और इस्लाम की तालीमात को आम करने की और बिलखसूस जमाने के जो इमाम हैं या इमामुल जहाद हैं उनकी किताबों को ज्यादा से ज्यादा पढ़ के बल्कि तारीख का मुताला जरूरी है, वरना हम अगर तारीख का मुताला अगर हम नहीं करेंगे तो हमें कुछ भी हासिल नहीं होता। तारीख दुनिया को इस्लाम की तारीख ने जितना मुतासिर किया है, वो लोग एक हाथ में कुरान मजीद लेते थे और अपनी तारीख खुद लिखते थे। बताइए गांधी जी ने क्या कहा था, आई डोंट थिंक दैट इस्लाम इज स्प्रेड दिस वर्ल्ड, गांधी जी ने बबांग दाहिल कहा। आज क्या बात है कि आरएसएस वाले उनके दुश्मन हो गए, गांधी जी के दुश्मन क्यों है आरएसएस वाले बीजेपी वाले, इस बात है कि वो बबांग दाहिल उन्होंने लिखा, यंग इंडिया जो है पढ़ के देखिए उसमें उन्होंने क्या लिखा, उन्होंने कहा कि वो झूठे हैं, वो मक्कार हैं, वो दगाबाज हैं जो ये कहते हैं कि इस्लाम तलवार से फैला। मैंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिस्ट्री पढ़ी है, मैंने कहीं ये नहीं पाया कि मोहम्मद ने कभी ताकत का इस्तेमाल करके दुनिया में इस्लाम फैलाया। वैर के बदला से यही दुआ है, या अल्लाह हमको कुरान मजीद पर अमल करने और जो उसको दुनिया में फैलाने की तौफीक अता फरमा, और हजरत सल्लल्लाहु का जो असल मशीन है, असल मशीन हमारा क्या है, तबलीग इस्लाम है, इस तबलीग इस्लाम को आम करने की तौफीक अता फरमा।